क्या ब्रह्मांड से ओम की ध्वनि सुनाई देती है? कुछ वैज्ञानिक मानते हैं कि ब्रह्मांड में लगातार वाइब्रेशन होते रहते हैं और जब इन वाइब्रेशन को आवाज में बदला जाता है तो कुछ आवाजें ओम जैसी सुनाई देती हैं। चलिए सुनते हैं ब्रह्मांड की रहस्यमय ध्वनि। The sound of universe.